Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, I hope you all are fine and doing well. I am your GK teacher, Miss Qurat Ul Ain. Dear students, आज हमारा जो GK का टॉपिक है वो है Sounds of Animals, चैप्टर नंबर 4, पेज नंबर 6. आप जैसे जानते हैं कि जैसे हम बात कर रहे हैं आपस में तो हमारी भी एक आवाज़ होती है। इसी तरह जो जानवर होते हैं ये आपस में बातें करते, आप लोगों ने देखा होगा अपने इर्द गिर्द माहौल में, कभी मुर्गे की आवाज़, कभी भेड़ों की आवाज़। तो इनकी आवाज़ों के भी अलग अलग नाम होते हैं और इनकी आवाज़ें कैसी होती है वो भी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। सो हम एक एक करके हर जानवर की आवाज़ के बारे में पढ़ेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले है हॉर्स। हॉर्स की आवाज होती है नाई। उसके बाद है डॉग। डॉग क्या करता है? बार्क्स करता है। उसके बाद शीप एंड गोट्स। इनकी जो आवाज़ें हैं ना वो सेम है। ये जानवर तो अलग अलग है लेकिन इनकी आवाज़ें सेम है। इनकी आप कौन सी आवाज़ है? शीप ब्लीट्स। उसके बाद है एलिफेंट। एलिफेंट की कौन सी आवाज़ है? ट्रम्पेट। उसके बाद है स्नेक। स्नेक क्या करता है? हिसिंग करता है। उसके बाद है कॉक। कॉक क्रोज। उसके बाद हम कॉक की आवाज देखेंगे कॉक क्या करता है। सो डियर स्टूडेंट्स, ये हमने पढ़ी आज एनिमल्स की आवाज़ें। आप इस चैप्टर की अच्छे से रीडिंग करेंगे और अच्छे से जहन में रखेंगे कि किस एनिमल की कौन सी आवाज़ है। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये चैप्टर पढ़ने में मज़ा आया होगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।